बोर्ड दिखाई दे रहा है सबको? यस सर। सर थोड़ा छोटा है सर। थोड़ा छोटा है मतलब क्या? जो लिखा हुआ है वो सब नहीं दिखाई दे रहा है? लगभग क्लीन है सर, चलेगा सर। थोड़ा सा वेट करो, हम चौक निकाल। आफ्टरनून सर। सर ब्लैक बोर्ड जो है मतलब ब्लर दिख रहा है सर। दिखाई दे रहा है? यस सर, क्लियर है। यस सर। ओके। सभी ने अपना अपना फोन म्यूट करो, अगर कोई क्वेश्चन रहेगा तो उस टाइम अनम्यूट करके हमको बोलना, ठीक है? ऐसे म्यूट करके रखो। और शुभम प्रेजेंट है? शुभम? यस सर।
शुभम, अगर तुमको जो बोला गया है कल अटेंडेंस के लिए 3 स्क्रीन sir. शॉट लेना है तुमको, अगर शुभम प्रेजेंट नहीं रहेगा तो कोई भी एक लेके व्हाट्सएप कर देना लास्ट में क्लास के बाद। किसी दिन अगर शुभम प्रेजेंट नहीं रहेगा तो कोई भी क्लास में प्रेजेंट कोई भी स्टूडेंट स्क्रीनशॉट लेके क्लास खत्म होगा उसके बाद हमको व्हाट्सएप कर देना, ठीक है? Okay, sir. तो आज का हम लोग का क्लास है सोम में हम लोग शियर फोर्स से बेंडिंग मोमेंट चैप्टर हम लोग पढ़ रहे थे, जिसमें हम लोग ऑल टाइप ऑफ बीम, ऑल टाइप ऑफ सपोर्ट्स और सपोर्ट रिएक्शन, ये सब कुछ हम लोग जाने थे, जिसका हम लोग कैलकुलेशन भी किए थे। कॉन्सेप्ट जो भी था पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हम लोग किए हैं। सपोर्ट रिएक्शन कैलकुलेशन तुम लोगों को आता है। फिर हम लोग स्टार्ट किए थे शियर फोर्स एंड बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेशन करने के लिए उसका जो साइन कन्वेंशन था, साइन कन्वेंशन का कॉन्सेप्ट भी हम तुम लोगों को बता दिए थे, वो भी तुम लोगों को पता है, ठीक है? अगर तुम लोग नहीं भूल गए हैं तो तुम लोगों को पता है। साइन कन्वेंशन के बाद हम लोग जाने थे जे शियर फोर्स एंड बेंडिंग मोमेंट कोई भी मेंबर का अगर कैलकुलेशन करना है तो सेक्शन लेके सेक्शन काट के करना पड़ता है। एंटी सेक्शन ऑल वर्टिकल फोर्स का सम इक्वल टू 0 होता है, दैट इज शियर फोर्स, एंड ऑल बेंडिंग मोमेंट का सम इक्वल टू 0 होता है, दैट इज कॉल्ड द बेंडिंग मोमेंट को उस सेक्शन बराबर एट ए सेक्शन, ठीक है? ये सब हम लोग जाने थे। आज का क्लास में शियर फोर्स एंड बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेशन करने का एक कॉन्सेप्ट हम बताएंगे तुम लोगों को, एक न्यूमेरिकल करके बताएंगे, ठीक है? फिर हम लोगों के पास अगर टाइम रहेगा तो हम लोग शियर फोर्स, बेंडिंग मोमेंट एंड लोड इंटेंसिटी का रिलेशन हम लोग एस्टैब्लिश करेंगे। आफ्टर कंप्लीट रिलेशन बिटवीन शियर फोर्स, बेंडिंग मोमेंट एंड लोड इंटेंसिटी, देन हम लोग देखेंगे हाउ टू कैलकुलेट मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट एट ए पॉइंट, ठीक है? एंड हाउ टू कैलकुलेट पॉइंट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट टेक्सचर, ठीक है? ये सब हम लोग जानेंगे। फिर हम लोग एक एक करके ऑल टाइप ऑफ बीम का शियर फोर्स एंड बेंडिंग मोमेंट डायग्राम हम लोग ड्रॉ करेंगे। फर्स्ट कैलकुलेशन करेंगे एवरी पॉइंट में शियर फोर्स कितना होता है, बेंडिंग मोमेंट कितना होता है। अब जैसे हम लोग ग्राफ प्लॉट करते हैं शियर फोर्स एंड बेंडिंग मोमेंट का वैल्यू को लेके हम लोग ग्राफ प्लॉट जैसे करते हैं उसी तरह हम लोग शियर फोर्स एंड बेंडिंग मोमेंट डायग्राम ड्रॉ करेंगे, ठीक है? तो वो अभी 1-2 क्लास के बाद होगा। पहले उसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है कैलकुलेशन करने का वो तुम लोगों को जानना होगा। तो आज के क्लास में हम वही बोलेंगे तुम लोगों को कैसे शियर फोर्स एंड बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेशन करते हैं, उसका कॉन्सेप्ट क्या है, सेक्शन लेके एट ए सेक्शन बराबर, ठीक है? कोई हमको बोल सकता है जी सोम में लास्ट जो क्लास हम लोग किए थे उसमें क्या हम पढ़ाए थे, किसी को पता है? सुनाई दे रहा है मेरी आवाज? हेलो? Yes, sir. यस सर। तो सर साइन कन्वेंशन के बारे में बताए थे। क्या पढ़े थे हम लोग? साइन साइन कन्वेंशन कन्वेंशन साइन कन्वेंशन वो सब तो तुम लोग को याद है ना, भूल गए सब? बोलिए सर, रिपीट कर दीजिए। सर एक बार रिपीट कर दीजिए सर एक बार। For calculation the shear force and bending moment, what is the sign convention? फिर से हम एक बार रिपीट कर रहा हूँ। देखो अगर shear force कैलकुलेट करना है तो अगर हमारा सेक्शन लेफ्ट टू राइट है, अपवर्ड पॉजिटिव, डाउनवर्ड नेगेटिव, अगर सेक्शन लेफ्ट टू राइट, अपवर्ड पॉजिटिव, डाउनवर्ड नेगेटिव,
ये फॉर शियर फोर्स ठीक है। इसका मतलब तुम लोग को पता चल रहा है। लेफ्ट टू राइट में सेक्शन कर रहा हूं। मान लो ये मेरा एक बीम है, ये बीम है, ठीक है। अब हम इस पॉइंट पे हम सेक्शन काट रहा हूं एक फिक्स, ठीक है। तो इसका लेफ्ट साइड में जितना मेरा अपवर्ड फोर्स है दैट इज कॉल्ड पॉजिटिव साउंड, जितना मेरा डाउनवर्ड फोर्स है दैट इज कॉल्ड नेगेटिव साइन। समझ में आ रहा है? लेफ्ट टू राइट इस सेक्शन का लेफ्ट साइड में जितना फोर्स है, अपवर्ड फोर्स पॉजिटिव, डाउनवर्ड फोर्स नेगेटिव। इस डायग्राम में वही है, ये अपवर्ड लेफ्ट में पॉजिटिव एंड डाउन में नेगेटिव, ठीक है। इस सेक्शन का राइट पोर्शन में जितना फोर्स है, वर्टिकल फोर्स, उस फोर्स का डाउनवर्ड पॉजिटिव, अपवर्ड नेगेटिव, राइट सेक्शन में, राइट पोर्शन में। तो इसमें अगर मेरा डाउनवर्ड फोर्स रहेगा तो पॉजिटिव होगा एंड अपवर्ड फोर्स रहेगा तो ये नेगेटिव होगा। तो ये जो डायग्राम है, इस डायग्राम में वो भी मेंशन कर रहा है यहाँ पे, राइट पोर्शन में जो डाउनवर्ड है पॉजिटिव है, अपवर्ड जो है नेगेटिव है। तुम लोग कोई भी न्यूमेरिकल जब बनाओगे, जब शियर फोर्स कैलकुलेट करोगे तो शियर फोर्स तुम लोग क्या जानते हो, ऑल वर्टिकल फोर्सेस का सम 0 है ना। तो वहां पे तुम लोग स्मॉल साइड में स्मॉल करके ये डायग्राम को ड्रॉ करोगे, जैसे यहाँ पे हम ये डायग्राम को ड्रॉ, इसमें तुम लोगों को उस टाइम कोई कंफ्यूजन नहीं आएगा। इसमें ये डायग्राम का नीचे ये लिखना, देखो इसमें इसका मतलब क्या, लेफ्ट पोर्शन में जितना, उस सेक्शन का लेफ्ट पोर्शन में जितना वर्टिकल फोर्स है, अपवर्ड होगा पॉजिटिव, डाउनवर्ड होगा नेगेटिव। साइड में अगर तुम ड्रॉ करके रखोगे तो तुमको कंफ्यूजन नहीं होगा साइन को मेंशन करना, ठीक है। इस सेक्शन का राइट पोर्शन में जितना मेरा डाउनवर्ड फोर्स है पॉजिटिव होगा, अपवर्ड फोर्स जो होगा नेगेटिव होगा। अगर तुम याद नहीं रख सकते हो तो उसी टाइम कैलकुलेशन करने के टाइम साइड में ये डायग्राम को ड्रॉ करो। आया समझ में मेरे बात? यस सर। यस सर। यस सर। ये हो गया तुम्हारा शियर फोर्स। अब बेंडिंग मोमेंट और बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेशन, साइन कन्वेंशन, ये जो पोर्शन देख रहे हो तुम लोग, इसको बोलते हैं सैगिंग। और ये जो पोर्शन देख रहे हो तुम लोग, जिसका ऊपर पोर्शन मतलब मिडिल पोर्शन ऊपर तरफ है, इसको बोलते हैं बॉडी। ठीक है, इसको नीचे ड्रॉ करना। सैगिंग
पॉजिटिव फॉगिंग नेगेटिव, लेफ्ट टू राइट, लेफ्ट टू, ठीक है। सैगिंग अगर होगा, मेरा बीम का शेप अगर सैगिंग रहेगा, सैगिंग कब रहेगा? जब इसमें लोड रहेगा, इसमें जो लोड रहेगा तो इस लोड के कारण क्या होगा, ये बीम इस तरह वेव करेगा, ये क्या हो रहा है, सैगिंग हो रहा है ना। अब इस सैगिंग डायग्राम में आगे में लेफ्ट टू राइट सेक्शन जा रहा हूं, तो उस सेक्शन का लेफ्ट साइड में जितना वर्टिकल फोर्स है, उस फोर्स रिलेटेड जो मोमेंट आएगा, वो मोमेंट क्या होगा, क्लॉकवाइज पॉजिटिव, एंटी क्लॉकवाइज नेगेटिव। ये लेफ्ट, ये जो हो रहा है ये क्लॉकवाइज हो रहा है, दैट इज पॉजिटिव, ये जो हो रहा है ये एंटी क्लॉकवाइज हो रहा है, दैट इज नेगेटिव। ओके, आया समझ में? यस सर। Yes, sir. अब इस सेक्शन का अगर राइट साइड में जितना फोर्स है, उस फोर्स रिलेटेड जो मोमेंट मिलेगा, उस मोमेंट का अगर सेगिंग टाइप ऑफ डायग्राम होगा, तो वो सेगिंग टाइप ऑफ डायग्राम में राइट साइड में जो तुम्हारा एंटी क्लॉकवाइज होगा, दैट इज एंटी क्लॉकवाइज, ये है पॉजिटिव, और क्लॉकवाइज नेगेटिव, राइट, जो राइट साइड। इसीलिए कोई भी न्यूमेरिकल जब तुम लोग बनाओगे, साइड में ये डायग्राम को ड्रॉ, अगर याद रखने में या कॉन्सेप्ट अगर क्लियर नहीं होगा तो उसमें अगर दिक्कत होगा, साइड में इस डायग्राम को ड्रॉ कर लेना, फिर कैलकुलेशन करने के टाइम इस डायग्राम को देख के लेफ्ट में क्या है, क्लॉकवाइज एंड क्लॉकवाइज पॉजिटिव, एंटी क्लॉकवाइज नेगेटिव, राइट साइड में क्या है, एंटी क्लॉकवाइज पॉजिटिव, क्लॉकवाइज नेगेटिव, ठीक है। कोई डाउट है? यस सर। नो डाउट। आगे टॉपिक को डिस्कस करें। बोलो, जल्दी बोलो। Yes, sir. आज का टॉपिक कॉन्सेप्ट ऑफ शियर फोर्स एंड बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेशन। कॉन्सेप्ट ऑफ शियर फोर्स एंड बेंडिंग मोमेंट। ये जो भी हम थ्योरेटिकली तुम लोग आप पहले भी बता चुके हैं, ये क्या कॉन्सेप्ट है ना, कोई अगर मेंबर रहेगा उस मेंबर को हम लोग पर्टिकुलर सेक्शन काटेंगे, उस सेक्शन का एट ए सेक्शन, उस सेक्शन बराबर जितना वर्टिकल फोर्स है उसका सम जीरो करेंगे, दैट इज शियर फोर्स, एंड एट ए सेक्शन ऑल वर्टिकल फोर्स अबाउट मोमेंट इक्वल, उसका सम जो जीरो करेंगे उसको बोलते हैं हम लोग बेंडिंग। तो शियर फोर्स एंड बेंडिंग मोमेंट जब हम लोग कैलकुलेशन करेंगे तो हम लोग उस नंबर का सेक्शन काट के, हम लोग एवरी पॉइंट में सेक्शन काट के हम लोग कैलकुलेशन करेंगे। ये थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट हम तुम लोगों को पता है। आज हम लोग एक न्यूमेरिकल करके इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे, कैलकुलेशन कैसे करते हैं, ठीक है। फॉर ड्रॉ द शियर फोर्स एंड बेंडिंग मोमेंट डायग्राम, उससे पहले तुमको कैलकुलेशन करना पड़ेगा। तो वो कैलकुलेशन कैसे करते हैं, वो कैलकुलेशन अभी हम तुम लोग को बताएंगे, ठीक है, एक न्यूमेरिकल करके। और उस कैलकुलेशन को करने के लिए जो बताना चाहिए था वो साइन कन्वेंशन, वो तो तुम लोग जानते हैं, ठीक है। और ऑल टाइप ऑफ बीम का, एवरी टाइप्स ऑफ सपोर्ट मेंबर रिलेटेड रिएक्शन कैसे कैलकुलेट करते हैं, वो भी हम लोग बहुत पहले डिस्कशन कर चुके हैं। बहुत सारे न्यूमेरिकल भी कर लिए हैं, तो उसका कॉन्सेप्ट तुम लोग को क्लियर, ठीक है। तो न्यूमेरिकल है यही, कंसीडरिंग ए सिंपली सपोर्टेड बीम of span 6 meter, considering a simply supported beam
तुम लोग लिख सकते हो कंसीडरिंग ए सिंपली सपोर्टेड बीम ऑफ स्पैन 6 मीटर carrying 2 point load carrying 2 point load 10 kilonewton and 20 kilonewton 10 kilonewton and 20 kilonewton at 2 meter and 4 meter from left support respectively. At 2 meter and 4 meter from left support respectively. तो अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी लैंग्वेज अगर हम इस बीम को ड्रॉ करेंगे तो क्या होगा बीम का डायग्राम 6 मीटर स्पैन है ये जो स्पैन है ये 6 मीटर है जिसमें 10 किलोमीटर एंड 20 किलोमीटर लोड डाला हुआ है 10 किलोमीटर 20 किलोमीटर और यहाँ पे नाम देंगे ये ए बी सी डी तो अगर ये वर्टिकल लोड है जो डाउनलोड आ रहा है तो बीम का शेप क्या होगा इस तरह हो जाएगा इस लोड के कारण तो इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पे सपोर्ट दिया हुआ है तो मान लेते हैं यहाँ पे हिंज सपोर्ट है उधर रोलर सपोर्ट है तो हिंज सपोर्ट में रिएक्शन कितना होता है 2 सर 2 सर क्या बोले सर रोलर सपोर्ट में रिएक्शन कितना होगा 1 सर कौन सा रिएक्शन वर्टिकल सर अपवर्ड डायरेक्शन ऊपर ओके तो ये एक मेरा है मान लो ये आर है और यहाँ पे एक है आर ठीक है क्लियर अब यहाँ पे जो स्पैन का लेंथ है वो 6 मीटर है तो A to C C to D B to P मतलब 3 पार्ट में डिवाइड किया हुआ है एवरी पार्ट इज 2 मीटर तो अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी लैंग्वेज मेरा बीम मेंबर जो होगा इस तरह से में मेरा मेंबर है अब इस मेंबर का मतलब इस बीम का हम लोग को शियर फोर्स एंड बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेशन करना है ठीक है समझ में आ रहा है तो सबसे पहले हम बोले क्या इस सेक्शन काट के हम लोग शियर फोर्स एंड बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेशन करेंगे क्योंकि उसका कॉन्सेप्ट यही है सेक्शन लेंगे उस सेक्शन बराबर जितना वर्टिकल फोर्स फोर्सेबल मोमेंट है उस सबको हम लोग कैलकुलेट करेंगे यहाँ पे हम लोग A to C के बीच हम लोग एक सेक्शन लेते हैं दैट इज x6 C to D के बीच एक सेक्शन लेते हैं दैट इज yy एंड D to B के बीच एक सेक्शन लेते हैं दैट इज z ठीक है सर एक सेक्शन से नहीं हो पाएगा पार्ट सेक्शन ले लोगे तो अच्छा होगा एक सेक्शन में तुम्हारा बहुत बड़ा हो जाएगा तो हम तुम लोगों को कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए स्मॉल सेक्शन लेकर हम दिखा रहे हैं एवरी स्पेन में एवरी पार्ट ऑफ स्पेन में ठीक है ना अब एवरी पार्ट ऑफ स्पेन में ये जो सेक्शन लिया उस सेक्शन बराबर हम लोग क्या करेंगे उसका लेफ्ट साइड एंड राइट साइड में हम लोग शियर फोर्स कैलकुलेट करेंगे ठीक है पहले छोटा छोटा करके करो उसके बाद जब पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तो तुम अपने तरह कर सकते हो ठीक है यस यस ओके तो पहले हम लोग क्या करते हैं सबसे पहले हम लोग ये RA एंड RB करना होगा RA एंड RB आर कॉल्ड रिएक्शन सपोर्ट रिएक्शन तो ये हम क्या निकाल देंगे ना तुम लोग निकाल के बताओगे RA एंड RB का वैल्यू कितना है बोलो
RA एंड RB निकालने के लिए क्या करना होगा? व्हाट इज द इक्विलिब्रियम कंडीशन? याद है ना, भूल गए तुम? सर RA plus RB equal to 30. ओके, तो हम लोग जानते हैं इक्विलिब्रियम इक्वेशन क्या होता है? सम ऑफ fy इक्वल टू 0, सम ऑफ fx इक्वल टू 0, सम ऑफ mz इक्वल टू 0। fx तो ये तुम्हारा 0 हो जाएगा, तो fy ये वर्टिकल फोर्स है, तो RA एंड RB क्या वर्टिकल फोर्स है। तो हम लोग क्या करेंगे? सम ऑफ ऑल वर्टिकल फोर्स इक्वल टू 0 करेंगे। तो अगर अपवर्ड को पॉजिटिव करेंगे तो डाउनवर्ड को नेगेटिव। तो RA एंड RB क्या है? अपवर्ड है, तो RA प्लस सम ऑफ fy इक्वल टू 0, तो RA प्लस RB डाउनवर्ड में क्या है? 10 है, -10 -20 इक्वल टू 0, तो RA प्लस RB इक्वल टू कितना होगा? 30। इक्वेशन नंबर 1 है ना। अब समेशन ऑफ mz मोमेंट निकालो, मोमेंट निकालोगे तब तो यह तुमको RA एंड RB मिलेगा। तो मोमेंट अबाउट A, मोमेंट अबाउट A निकालो इक्वल टू 0। तो मोमेंट अबाउट A मतलब A पॉइंट पे पूरा बीम का मोमेंट अगर निकालेंगे तो यहां से हम लोग काउंट करेंगे फोर्स इनटू डिस्टेंस RA इनटू 0, ये 0 हो जाएगा। फिर यहां पे क्या है? एक 10 किलोमीटर का फोर्स है, इस फोर्स के कारण इस बीम कौन किधर जा रहा है? मोमेंट किधर हो रहा है? बोलो। क्लॉकवाइज अगर पॉजिटिव लोगे तो एंटी क्लॉकवाइज नेगेटिव। ये इस फोर्स के कारण क्या हो रहा है? बोलो जल्दी बोलो। क्या हो रहा है? इस फोर्स के कारण इस बीम का मोमेंट किधर हो रहा है? -10 into 2. क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज? मोमेंट अबाउट A, मोमेंट अबाउट क्लॉकवाइज सर। इस पॉइंट पे हम मोमेंट निकल रहा है, इस पॉइंट पे बीम क्या कर रहा है? इस पॉइंट अबाउट घूम रहा है, इस पॉइंट अबाउट, है ना। तो इस पॉइंट अबाउट घूम रहा है, तो इस फोर्स के कारण बीम का मोमेंट किधर होगा? क्लॉकवाइज होगा। तो क्लॉकवाइज पॉजिटिव है तो क्या होगा? 10, फोर्स कितना है? 10, डिस्टेंस कितना है? 2, फिर नेक्स्ट 20। इस फोर्स के कारण क्या हो रहा है? बोलो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज? Clockwise. पॉजिटिव। डिस्टेंस कितना होगा? मोमेंट अबाउट A फ्रॉम D 4 पॉइंट sir. से A पॉइंट कितना 4 है? meter. 4 सर 4 मीटर। 4 मीटर है सर। ओके, नेक्स्ट RB क्या हो रहा है? बीम कैसे जा रहा है? माइनस में होगा सर, Anti-clockwise. Minus. नेगेटिव। माइनस सर। RB डिस्टेंस कितना है? 6 इक्वल टू 0। यहाँ पे तुमको RB मिलेगा। RB कितना है? बोलो 100/6 सर। 100/6 सर। 100/6। सर ऊपर नीचे ना सर। 50/3 इसको ये करो, कैलकुलेटर यूज करके निकालो कितना आ रहा है? पॉइंट पे आएगा। बोलो 16.66। तुम लोग नहीं बोल रहे कुछ, तुम लोग कैलकुलेट कर रहे हो कि नहीं? हाँ, तुम लोग कैलकुलेट कर रहे हो? Sir 80/6. यस सर कर रहे हैं सर। सर RA 13.33 हो जाएगा। RB हो गया 16.66, तो RA कितना होगा? 13.33। RA हो गया, RA हम इक्वेशन नंबर 1 में RB का वैल्यू पुट कर देंगे, तो 30 माइनस 16.66 ये आ रहा है कितना? 13.33 आ रहा है सर। 13.33 कौन सा यूनिट होगा? यूनिट क्या होगा? न्यूटन मीटर। नहीं पता। Newton. किलो न्यूटन मीटर।
किलो न्यूटन मीटर, ये मोमेंट है ना, किलो न्यूटन। रिएक्शन है, ये मोमेंट है ना, फोर्स है। फोर्स का यूनिट क्या किलो न्यूटन मीटर होता है? न्यूटन किलो सर। न्यूटन होता है सर। न्यूटन सर। न्यूटन होता है, तो यहाँ पे न्यूटन है ना किलो न्यूटन है? किलो न्यूटन है सर। किलो क्या न्यूटन है न्यूटन सर। करेंगे ना किलो न्यूटन करेंगे? सर किलो किलो न्यूटन है। न्यूटन। ये जो गलती कर रहे हो ना, इसी में तुम लोग का पूरा मार्क्स 0 मिलेगा। ठीक सर है? न्यूटन करेंगे क्योंकि फोर्स का यूनिट न्यूटन है। ये सब को चेंज करो, यहाँ पे तुम्हारा जो यूनिट है उसी को कम रखेंगे ना, किलो न्यूटन है तो किलो न्यूटन हम क्या नहीं लिख सकते यूनिट, ये रिएक्शन का यूनिट। ठीक है, ये हम लोग रिएक्शन निकाल दिए, तो आगे हमको मिल गया 13.33 किलो न्यूटन एंड आरबी हमको मिल गया 16.66। ओके, सबका हो गया। अब इसको हम ये कर देते हैं, इरेज कर देते हैं। अब ये रिएक्शन जब हमको पूरा मिल गया है, अब हम लोग सीआर फोर्स कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, एट ए सेक्शन पर टाइम आप हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाएगा, डिवाइड करना है। कहां से आवाज आ रहा है, म्यूट कर दीजिए, मार्किंग कर लेंगे आप। राजा कुमार है सर कोई। क्या नाम है उसको बोलो, उसका नाम नोट कर ले आप। राजा कुमार। राजा कुमार, ठीक है। रजिस्ट्रेशन नंबर कितना है? रजिस्ट्रेशन नंबर क्लास में, नहीं तो मार्क हो जाओगे। चलो, रिएक्शन हो गया। आप कैलकुलेट करो शियर फोर्स एट ए सेक्शन फ्रॉम ए टू सी एट ए सेक्शन x6। ठीक है, हम लोग कैलकुलेट करेंगे शियर फोर्स। तो यहाँ पे हम जो बोल रहा हूँ ना, कौन x6 सेक्शन लिए है a टू c बराबर। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, बाय कंसीडरिंग शियर फोर्स वर्टिकल फोर्स एट लेफ्ट साइड ऑफ द सेक्शन। ठीक है ना, यहाँ पे तुम लोग लिख सकते हो, इसको थोड़ा पार्ट में हम लोग स्टेप वाइज कैलकुलेट करते हैं सबको समझने के लिए। ठीक है, एक बार हम जान नहीं करना। ठीक है, तो लिखो बाय कंसीडरिंग the forces acting on the by considering the forces acting on the left side of section, left side of section x6 so shear force at section x6 ये जो x6 सेक्शन है इसका लेफ्ट साइड में हम लोग शियर फोर्स कैलकुलेट करेंगे। तो इसको डिनोट कर दें fx और ra। क्या बोलते हैं इस सेक्शन का, इस सेक्शन एट ए सेक्शन जितना वर्टिकल फोर्स है उसका सम 0। यहाँ पे वर्टिकल फोर्स कितना है, वर्टिकल फोर्स कितना है इसका लेफ्ट साइड में, बोलो। सर आर ए आरे है 0। आरे का वैल्यू कितना है, 13.33। 13.33। ओके, अब इसका साइन क्या होगा हमको बोलो। थोड़ी देर पहले तुम लोगों को हम साइन कन्वर्जन बताए, शियर फोर्स एंड बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेशन करने के लिए। तो इसका साइन क्या होगा, पॉजिटिव होगा सर। पॉजिटिव होगा क्योंकि ये सेक्शन लेफ्ट टू राइट कर रहा है, तो हम सेक्शन का लेफ्ट साइड ले रहे हैं। लेफ्ट साइड में हम क्या देखिए, अपवर्ड पॉजिटिव, यस डाउनवर्ड नेगेटिव, है ना। यही तो देखिए थोड़ी देर पहले
तो ये अपवर्ड है तो पॉजिटिव होगा। क्लियर है सबको? यस सर। Yes, sir. By considering the force acting on the right side of section, ये जो फोर्सेस स्टेप वाइज हम तुम लोग को बता रहे हैं और कैलकुलेट द शियर फोर्स एंड बेंडिंग मोमेंट, ठीक है, कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए स्टेप वाइज जो बता रहे हैं, ये बेसिक कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए बता रहे हैं, ठीक है ना। तुम लोग ये कॉन्सेप्ट जब क्लियर हो जाएगा, जब तुम लोग सेमेस्टर में करोगे या खुद जब प्रैक्टिस करोगे, तुम लोग डायरेक्ट कर सकते हो, इस तरह लिख के नहीं भी करोगे तो चलेगा, ठीक है ना। लेकिन सबको समझ में आएगा, इसलिए हम स्टेप वाइज लिख के हम यहाँ पे तुम लोग को लिखने के लिए पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट लिखो, बाय कंसीडरिंग द फोर्स एक्टिंग, बाय कंसीडरिंग द, जितना लिख के करोगे टाइम ज्यादा लग जाएगा, सेमेस्टर में तो कवर नहीं होगा, इसलिए मैं लिख के यहाँ पे कर रहा हूँ, मतलब ये मतलब नहीं है कि तुम लोग भी लिख के करोगे। तुम लोग को कॉन्सेप्ट अगर क्लियर हो जाएगा तो तुम लोग उसको अपने तरह तुम लोग बना लेंगे, ठीक है ना। Acting on the By considering the forces acting on the right side of section XX, ये जो सेक्शन है इसका लेफ्ट साइड A to C हम सेक्शन लिए हैं XX, इस सेक्शन का लेफ्ट साइड में जितना वर्टिकल फोर्स था वो हम लोग निकाल लिए हैं, इस सेक्शन का राइट साइड में भी हम लोग निकालेंगे, ठीक है, इस सेक्शन का राइट साइड में भी हम लोग निकालेंगे। तो इस सेक्शन का राइट साइड में, इस सेक्शन का राइट साइड में मतलब क्या, ये सब है ना। तो इस सेक्शन का राइट साइड में हम लोग निकालेंगे ऑल वर्टिकल फोर्स इक्वल टू 0। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, शियर फोर्स एट सेक्शन X, यहाँ पे भी जो हमको मिलेगा दैट इज शियर फोर्स एट सेक्शन XX, ठीक है। अब तुम लोग निकल के बता सकते हो हमको, जल्दी जल्दी बोलो, जल्दी करो। Sir, 40.67. ये जो XX सेक्शन है इसका राइट साइड में जितना वर्टिकल समेशन वर्टिकल फोर्स उसका सम 0 करेंगे। इसका राइट साइड में कौन सा फोर्स है, इसका राइट साइड में ये एक फोर्स है, ये एक फोर्स है, ये एक फोर्स है वर्टिकल। तो अब हम देखेंगे यहाँ पे जो मेरा साइन कन्वेंशन का डायग्राम था वो क्या था, पॉजिटिव लेफ्ट टू राइट, अपवर्ड डाउनवर्ड, नेगेटिव लेफ्ट टू राइट, डाउनवर्ड अपवर्ड। यहाँ पे राइट साइड ले रहा है, इस सेक्शन का राइट साइड ले रहा है। यहाँ पे डायग्राम में साइन कन्वेंशन क्या बोल रहा है, राइट साइड में डाउनवर्ड पॉजिटिव अपवर्ड नेगेटिव, राइट साइड में डाउनवर्ड पॉजिटिव अपवर्ड नेगेटिव। ध्यान से देखो, राइट साइड में डाउनवर्ड पॉजिटिव अपवर्ड नेगेटिव, डाउनवर्ड पॉजिटिव अपवर्ड नेगेटिव, तो क्या होगा, Fx 10 20 minus 16.66 कितना आ रहा है,